तो गाइज आज हम जा रहे हैं इंदौर के चिड़ियाघर देखने के लिए। तो आप लोग भी मेरे साथ बने रहिए और चलिए वहाँ का देखते हैं कैसा चिड़ियाघर है और वहाँ का कैसा व्यवस्था है और कौन कौन से जानवर वहाँ पे रहते हैं। तो लास्ट तक वीडियो में बने रहिए और देखते रहिए। तो सबसे पहले हम लोग इसी जानवर से शुरू करते हैं। और ये कौन सा जानवर है ये तो मैं पहचान नहीं पा रहा हूँ सही से। आइए इसका नाम देखते हैं, बोर्ड पे क्या लिखा हुआ है, कौन सा जानवर है। तो और ये तो शुतुरमुर्ग है, इसे तो आप लोग सब जानते होंगे कि ये शुतुरमुर्ग है। काफ़ी ज़्यादा मतलब बड़ा होता है ये और इसका अंडा भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता है। और ये हम लोग सांप के अभी घर में आ चुके हैं। तो यहाँ देखिए कितना बड़ा सांप है, अजगर है ये। और अनेक प्रकार के इसमें सांप है, कम से कम 12 से 13 अलग अलग जाति का इसमें सांप होगा। तो सभी को हम लोग देखेंगे बारी बारी से। ये देखिए कितना वाइट सांप है यहाँ पे, ये कैसे कलर का सांप है। और अंदर भी एक बॉक्स में रखा हुआ है सांप, तो इसे भी हम लोग देखेंगे। और इसमें ग्लास लगा हुआ है शीशा का, ये देखिए कितना बड़ा है ये सांप। और हम लोग आगे देखते हैं बगल में कि इसके बगल में क्या है। तो इसके बगल में भी देखिए तो काफ़ी वहाँ पे अंदर छिपके बैठा हुआ है सांप। तो फिर वो काफ़ी छोटा सांप है, ज़्यादा बड़ा है नहीं, तो उसको देखने तो कोई फ़ायदा नहीं है। फिर हम लोग बगल में आते हैं और ये देखिए यहाँ तो चल ही रहा है। आप लोगों के सामने में जो है जो चल रहा है, कितना बड़ा है ये, आप लोग गेस कर सकते हो इसको। और ये देखिए धीरे धीरे रेंग रहा है वो उसको। और यहाँ पे देखिए कितना खजाना कह सकते हैं आप। सांप यहाँ पे लगभग 6 से 7 सांप पड़े होंगे यहाँ पे एक ही जगह पे। और ये दिखने में भी काफ़ी सुंदर लग रहा है और ये रेंग रहा है शीशा के बगल में। तो आइए अब फिर देखते हैं आगे कि आगे चल के इसमें क्या है और क्या दिखाई दे रहा है इसमें आगे। तो यहाँ पे देखिए अजगर है जो शीशा से एकदम चपक के बैठा हुआ है, जो काफ़ी अच्छा लग रहा है दिखने में भी, रंग बिरंगा है वो और अंदर भी है बैठा हुआ। तो आपको भी हम जूम करके दिखाते हैं। 2 सांप है, एक छोटा बच्चा है और एक बड़ा है। तो जो ये भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। और एक यहाँ पे भी है, पत्ता का कलर का ही है ये, इसलिए उतना पहचान नहीं आ पा रहा है। आप लोग काफ़ी अच्छे से देख पाइएगा कैमरा में जूम करके। और यहाँ पर देखिए काफ़ी छोटा है, वहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। काफ़ी छोटा तो नहीं है लेकिन अजगर के हिसाब से तो छोटा ही है। और यहाँ पे कम मिला। और फिर देखते हैं इसके बगल में कि इसके बगल में अब कौन सा दिखाई दे रहा है हमको। तो यहाँ पे यह, अरे देखिए कितना अच्छा है, ये ब्लैक है और पीला कलर का है, जो काफ़ी अच्छा लग रहा है। झाड़ियों में छिपा हुआ है, अगर ये बाहर रहता तो शायद और भी अच्छा लगता, लेकिन काफ़ी अच्छा लग रहा है ये। और यहाँ पे सांप का काफ़ी मात्रा में मौजूद है यहाँ पे सांप, जो कि आप पीछे भी देखे होइएगा। और ये देखिए शीशा पे ही चल रहा है यहाँ पे सांप, कितना अद्भुत लग रहा है देखने में। ये शीशा पे ऐसे चल रहा है जैसे कि शीशा हो ही ना। हमने तो सुना था बचपन में कि सांप शीशा पे नहीं चल पाता है, लेकिन यहाँ तो काफ़ी अच्छा से चल रहा है। और यहाँ पे 1-2 नहीं लेकिन कह सकते हैं 6 से 7 सांप मौजूद है, जो कि शीशा के बगल में ही आप देखिए कितना है। और पीछे भी है काफ़ी सारा, लेकिन चढ़ नहीं पा रहा है, चढ़ने की कोशिश कर रहा है लेकिन यहाँ पे चढ़ नहीं पा रहा है, बार बार गिर जा रहा है क्योंकि काफ़ी वो स्मूथ होता है शीशा, इसलिए उस पर। और देखिए पीछे कैसे वो अपना फन फैलाने की कोशिश कर रहा है। और ये तो लग रहा है कि पूरा शीशा पे ही चढ़ जाएगा। तो सबकी अलग अलग क्वालिटी कह सकते हैं, इसमें सबका अलग अलग क्षमता है सांपों का, लेकिन दिखने में तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो ये है मगरमच्छ, कितना सारा है यहाँ पे मगरमच्छ देख सकते हैं। और पानी भी यहाँ का नीला हो चुका है क्योंकि पानी यहाँ पे चेंज नहीं होता है, मुझे ऐसा लग रहा है। लेकिन मगरमच्छ का साइज़ काफ़ी बड़ा है, छोटा से लेकर और बहुत बड़ा तक है यहाँ पे। तो दिखने में भी काफ़ी भयानक लग रहा है वो। तो हम तो यही कहेंगे कि आप लोग भी एक बार टाइम निकाल के आइए और देखिएगा, काफ़ी अच्छा लगेगा आपको। और यहाँ पर देखिए हिरन है, जो कि कुछ हिरन यहाँ पे बीमार भी हो चुका है, जो कह सकते हैं कि खुद से अपना काम नहीं कर पाता है यहाँ पे। उसका भी ट्रीटमेंट काफ़ी अच्छा से होता है। और कुछ है जो काफ़ी अच्छा लगता है देखने में, जैसा हम लोग टीवी वगैरह में देखते हैं सेम वैसा ही देखने में यहाँ को मिल रहा है हम लोगों को। और यहाँ पे ये देखिए ये कौन सा जानवर है, मैंने भी नहीं सही से पहचान पाया। और ये है यहाँ का वाइट टाइगर, वहाँ पे आप देख सकते हैं, जूम करके आपको दिखा रहे हैं। और इसके बगल में भी है वो वाला भी टाइगर, देख लीजिए आप। तो दोनों टाइगर सो रहे हैं अभी, तो इसको नहीं जगाते हैं, इसको छोड़ देते हैं, सोते हैं। और फिर देखते हैं आगे की आगे क्या मिल रहा है हम लोगों को। और यहाँ देखिए शेर है, बब्बर शेर, ये भी सो रहा है। स्पेशल हम इसी के लिए आए हुए थे कि ये हमको दिखाई दे, लेकिन ये भी खास करके सो रहा है, तो इसको भी हम लोग सोने देते हैं और आगे देखते हैं। और ये देखिए भालू है, जो कि ये भी सो ही रहा है। तो यहाँ पे आधे जानवर सो रहे हैं और आधा जानवर जगा हुआ है यहाँ पे। और ये देखिए
ये छिपकली का बहुत बड़ा प्रजाति इसको कह सकते हैं आप लोग, बहुत बड़ा है, पिंजरे में बंद है। अगर ये खुल जाए तो फिर आपको दिखाई देगा कि कितना बड़ा है ये सच में। तो वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।